ये है कैसवेरी, देखने में रंग बिरंगा लेकिन गुस्से में शुद्ध तबाही। ये पक्षी 2 मीटर तक ऊंचा होता है और इसके पैरों में होते हैं खंजर जैसे नाखून जो एक बार में इंसान को फाड़ सकते हैं। जब ये दौड़ता है तो स्पीड होती है 50 किलोमीटर प्रति घंटा और अगर चिढ़ जाए तो सीधे जंप मार के हमला करता है। इसे गिनीज बुक ने माना है दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी। और हाँ, ये उड़ नहीं सकता लेकिन उड़ाने जरूर आ जाता है। अगर ये पक्षी आपके सपनों में ना आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।